अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं शाइस्ता बातें। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। हम आपके लिए एक शानदार और ज़बरदस्त वीडियो लेकर आए हैं। ये वीडियो बहुत ख़ास है, शुरू से आखिर तक पूरी देखिएगा। इस वीडियो में हम आपको अदरक वाली चाय के 3 आसान घरेलू टोटके बता रहे हैं। नंबर 1, गले की सोजिश दूर करने के लिए दूध से बनी चाय में थोड़ी सी अदरक, थोड़ी सी दालचीनी और एक छोटी इलायची मिलाकर पी लें। इससे आपके गले की खारिश और सोजिश बहुत जल्द ठीक हो जाएगी। नंबर 2, पट्ठों के दर्द में अदरक वाली चाय पीना बहुत फायदेमंद होता है, क्योंकि अदरक में सख्त से सख्त दर्द दूर करने की अफादियत पाई जाती है। नंबर 3, अदरक वाली चाय पीने से हाजमा दुरुस्त रहता है और पेट की तमाम बीमारियां ठीक हो जाती हैं। इसके अलावा अदरक वाली चाय कब्ज में भी फायदेमंद होती है, लिहाजा जिसे कब्ज हो वो अदरक वाली चाय जरूर पिए। व्यूअर्स, हमारी वीडियो देखने का शुक्रिया। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। तो हमारी वीडियो को अभी लाइक करें और शेयर करें। और अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकॉन पे भी क्लिक कर दें, ताकि आपको हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। शुक्रिया।